अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप सबकी। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। दोस्तों आज की वीडियो शॉर्ट वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, बहुत ही मज़ा आने वाला है, क्योंकि हम आपको दिखाने जा रहे हैं ऑस्ट्रेली मुर्गा और न्यूजीलैंड के तोते। बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। ये फुल वीडियो आगे आ रही है, ये बहुत ही शॉर्ट वीडियो है क्योंकि शॉर्ट वीडियो आज दूंगा, फुल वीडियो के लिए कल आपको अपलोड कर दूंगा। ज़रूर देखिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाली है। उसके साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, उसके साथ ही बेल आइकन दबा दें, क्योंकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आता है आपको जल्दी मिल जाता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो को मिलते हैं, तब तक हादी अबरार को दीजिए इजाज़त। अपना और अपने रखे प्यारों का ख्याल। अल्लाह हाफिज़।